मैं इतना कह सकती हूँ कि सरकार ईमानदारी से काम कर रही है और एक एक काम जो रिक्वायर्ड है दिल्ली के लिए योजनाबद्ध तरीके से बेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ हम दिल्ली की धरातल पे उनको लेके आ रहे हैं। मेरे जहन में एक बात आ रही है, सोच रहा हूं बोल लूं या ना बोलूं, पर मैं बोल देता हूं। आप इतनी देर तक बोलते रही उपलब्धियों के बारे में, आप एक भी बार खांसी नहीं। दिल्ली वालों को खांसी सुनने की आदत पड़ गई है। दिल्ली मैं माफी चाहता हूं, मेरे से रहा नहीं गया कि ना आप खांसी हैं और ना यहां